www.srinivasabus.in is going to on express mode. स्लीपर है Going to sleep. है वहाँ पर सोने का भी है। रेडी रख रहे हैं बोल के डालो। क्लीनिंग नेशनल वाईफाई स्लीपर स्टार्स भी अंदर B11R I shift automatic 2+1 business class AC sleeper सीसीटीवी है GP बिजनेस क्लास एसी स्लीपर तो वाह मेरे लिए दिख रही है मुंबई चेन्नई पुणे हैदराबाद बीजापुर पुणे हैदराबाद GP भारतीय ड्राइवर DNR कुत्ते की बाकी ये जैगवार शेरा मुंबई अब्दुल्लाहाद तू बोल के फायदा नहीं है ना रे म्यूट कर देता स्लीपर यार प्रीमियम क्लास AC स्लीपर अवनी ट्रैवल्स सेमी स्लीपर तेरी शादी साइनी कंडक्टर की वेडिंग को कर ना साइनी ट्रैवल्स रेड कैमरा साइनी ट्रैवल्स B11R 9600 Volvo अरे एंजल बोले तो क्या जगह अपना हॉस्पिटल में इलाज ना होता नहीं होता आगे भाई कुछ भी ले जब्बार कार में हौला बसों में भी जाता है ये भी जब्बार है कर्नाटका नेशनल सन्ना 9400 तो 11 ही पक्का हाँ B11 नहीं लिंकलॉन हिल्स सही है हाँ कैसा बोला समझ रहा रे डबल टायर बोला तो B9 हाँ गाड़ी यहाँ से उतार ले सकते थे। बोल भी ना वो अलग है पार्किंग सो अय्यप्पा है स्मार्ट बॉस सही है वो मेरी भी ले रहे मेरे को भी फेमस करो सबा गली BMC PY BMCC PY पौंडीचेरी से PY का है सही पहचाना देख पौंडीचेरी तमिलनाडु चेरी खाओ डाउन ये कौन सी बस है रे BMCC स्लीपर स्लीपर है डबल टायर है देख सामने कौन सी भी डबल टायर स्लीपर है ये सिंगल है ना टायर B11 में निकले हुए ना रे देखना अच्छे वर्मा ट्रैवल B9R वर्मा ट्रैवल SL ट्रैवल सिद्धगा ये एनएल की सर्विस नागालैंड नेपाल इंडिया में वो B9 है सॉरी हाँ B11 है सेमी स्लीपर नागालैंड कड़पा विजयवाड़ा चेन्नई हैदराबाद VRCR तैयार का अरुणाचल एपी आंध्रा इसके ऊपर ही देंगे बस में कैसे B11R
कौन? तुम्हीच. नहीं, किसकी बात कर रहा है? देख लिए तो वजह से कोई जब वो जाके खड़ा जो चीज मैं मालूम था कि मैं बढ़िया नागालैंड. नागालैंड है अभी तो जाके मैच क्या है हाँ 15 ड्राइवर बनता बड़ा तेरा वाले तिने आपुल बोल के लिखा आपुल कंपनी की जाता वहाँ पे क्या जीपी. कैलिफोर्निया कैलिफोर्निया क्या है अरे ऑटो गाड़ी ले ले जाओ मैं हाँ चलो जीपी न्यू वन के कहा के बस 11 स्ट्रेट वीगा बिल्ड है. काय आहे यूट्यूब